हे गाइस, तो अभी कुछ टाइम पहले मैंने अपना यहाँ पे अपने रूम में एक सेटअप करवाया था, वाईफाई का सेटअप यार। तो यार उसमें स्पीड मुझे काफ़ी ज़्यादा कम मिल रही है। बाकी मेरा 50 MB/सेकंड वाला मेरा प्लान भी है, बट मैं जब वाईफाई से इसको अपने लैपटॉप को कनेक्ट करता हूँ यार तो स्पीड नहीं आती यार। तो देखते हैं कि क्या है क्या नहीं। बाकी लैन केबल से भी जो देखते हैं यार। और बाकी मैं आपको भी दिखा देता हूँ कि मेरा किस टाइप का जो हमने लगवाया था, किस कंपनी का लगवाया था। बाकी मैंने जो लगवाया था वो टीपी लिंक का लगवाया था, मतलब टिकोना का। बट टिकोना ये नहीं है, टीपी लिंक का मैंने लगवाया था। बाकी इसका जो जो भी कहते हैं नेटवर्क, वो जो छत पे लगता है, वो टावर टाइप का, वो छत पे लगा हुआ है। बाकी इसका यहाँ पे मेन आया हुआ रिसीवर आप लोग को दिखा देते हैं कि हमारे घर में 2 राउटर लगे हैं, एक अंदर लगा हुआ है। अंदर से बाहर तक की पावर आ नहीं पाती है, तो ये सेकेंडरी राउटर मैंने ऐसा पर्पस वायरलेस कनेक्ट कर रखा है इसको। तो यार अभी आपको दिखाते हैं कौन सा। बाकी लैपटॉप में आपको स्पीड टेस्ट करते हैं कि स्पीड कैसे आ रही है लैपटॉप की। यार काफ़ी ज़्यादा स्लो स्पीड है यार, मज़ा नहीं आ रहा यार। जैसे मैं 4K पे वीडियो देखता हूँ तुरंत अपडेट हो जाता है। तो उसका भी कोई देखते हैं क्या सोल्यूशन है क्या नहीं। बाकी आपको दिखा देते हैं राउटर से पहले। सो दोस्तों, मेरा ये कुछ इस टाइप का ये है, देखिए। तिकोना टीपी लिंक का है ये मेरा। देखिए इसमें वाईफाई से कनेक्ट हो रखा है, आप लोग देख लीजिए। तो मैंने सेकेंडरी राउटर एज अ पर्पस वाईफाई नेटवर्क इंस्टेंस के लिए मैंने ये बना के रखा हुआ है, इससे कि टावर थोड़ा सा इंक्रीज है। बड़े मेरे कमरे में पूरे टावर फैल रहा है, मेरे पूरे कमरे का ये अलग अपना लोड ले रहा है भाई। और इसका ये रहा अडेप्टर। और भाई मेरा ये रहा लैपटॉप। अभी आपको लैपटॉप में भी दिखा देते हैं कि कितनी क्या स्पीड आ रही है। मैं अपने यहाँ पे सीधे से क्रोम ओपन कर लेता हूँ यार। भाई काफ़ी ज़्यादा कम स्पीड मिल रही भाई, इतनी तो स्पीड है यार, मोबाइल ही दे देता है यार। बाकी आप लोग को एक वीडियो चला कर भी दिखाते हैं, चला के 4K में, कि वो कैसा क्या परफॉर्मेंस आ रही है उसकी। मैं यही NCS का ही चला। सो दोस्तों, ये ऐड खत्म हो चुका है। मैंने यहाँ पे इसको 4K पे लगा दिया और चला के देखते हैं कितना क्या बफरिंग ले रहा है। देख लीजिए बफरिंग, आप लोग देख लीजिए इसकी। भाई इतनी बफरिंग लेता है यार, आप लोग देख लीजिए कितनी बफरिंग लेगा अभी। ये देखिए अब चला यार, तो इतना यार भाई टाइम डिले हो रहा है। फिर देखिए फिर बफरिंग में आ गया यार ये। तो इसके लिए लगाते हैं हम लोग लैन केबल, और लैन केबल अभी ढूंढते हैं कि लैन केबल कहाँ पर रखे। बाकी मैं आपको इसकी स्पीड टेस्ट करा देता हूँ कितनी स्पीड आ रही है। देख लीजिए आप लोग, स्पीड देख लीजिए यार। बस 1 से 1.5 MB/सेकेंड ही स्पीड आती है यार। बहुत ज़्यादा 2 MB चली जाती, बहुत ज़्यादा 3 MB चली जाती, बस इससे ऊपर जाती ही नहीं है यार। अब तो फिलहाल फिर भी 4 चली गई यार। और अपलोडिंग स्पीड तो बिल्कुल ऐसी आती है ऐसे इसकी। तो इस हमने फ्री में इसका ले रखा है यार, पैसा दे नहीं रहा हूँ कंपनी को। कोई नहीं, इसको कर पाए हम लोग यहाँ से कैंसिल। मेरी लैन केबल यहीं कहीं आसपास रखी होगी, इन्हीं कोई डिब्बों में रखी है। ढूंढते हैं लैन केबल को। सबसे पहले तो यहाँ से इस सामान को हमें रिमूव करना पड़ेगा यार, जो कि भाई काफ़ी ज़्यादा यार सामान है। ये रहा मेरा VI का न्यू सिम, मैंने सिम एक्सचेंज कर लिया है। इसमें देखते हैं कि है कि नहीं है। तो दोस्तों इसमें तो नहीं है, इसमें तो नहीं मिला है। बाकी जैसा सामान रखा था वैसे ही सामान को रख देते हैं हम लोग। तो भाई पे ले जाएंगे। और इस पन्नी में को ट्राई कर लेते हैं, ज़्यादा इस पन्नी में मिल जाए। ये रही, ये रही दोस्तों हम लोग लैन केबल। अब इससे हम लोग अपने राउटर को कनेक्ट करते हैं और लैपटॉप को कनेक्ट करते हैं, और फिर देखते हैं कि कैसी क्या स्पीड हम लोग की आने वाली है। और दोस्तों मैंने नया फ़ोन ले लिया है, आप लोग को मैंने वीडियो में दिखाया था। उसमें बस ये था, थोड़ा साउंड का इशू आ गया था तो रिकॉर्ड नहीं हो पाया था साउंड। ये रहा मेरा नया वाला फ़ोन। इसको रखते हैं साइड में, पहले इसको कनेक्ट करते हैं, इसको उखाड़ते हैं और कनेक्ट करते हैं इसको। ये इसमें हम लोग को कनेक्ट करना है फिलहाल। वैन चैनल में पोर्ट करना है, सेकंड चैनल में लगाते हैं इसको। आप किसी में भी लगा सकते हो। तो यार इसको मैंने तो लगा लिया है। अब इसको बारी है हैंग करने की। जैसे ये टंगा हुआ था, लग गया मेरे भाई। ये बॉय, ये लग गया है हम लोगों का।
यहाँ से तार सही कर देते हैं। तो फिलहाल अभी इसमें कोई टावर वगैरह नहीं आया है, वो तो इसमें लगाने के बाद नहीं पता चलेगा कि टावर आया है कि नहीं आया है। तो ये मैंने लगा तो दिया है दोस्तों। ये बॉय, ये दोस्तों यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पे ये टावर आ चुका है इसका, यहाँ पे ये देखिए लोगो भी बन के आ चुका है इसका, इथरनेट वाला। तो अब एक बार इसकी स्पीड टेस्ट करते हैं यार, और देखते हैं कि कैसी क्या स्पीड आने वाली है अब इसकी। यही चलाएंगे दोबारा हम। दोस्तों देखिए चलने लगा है फिलहाल, हम लोग अभी तो नॉर्मली इसमें चल रहा है 4K में। एक बार करके देखते हैं। तो यार मुझे तो यहाँ कोई फ़र्क पता नहीं चला, ये तो यार वही स्पीड है यार। नहीं भाई, स्पीड इसकी बढ़ी है, बट मेरा लैपटॉप ही अब नहीं सपोर्ट कर पा रहा है। देखिए 4K में ये देखिए कंटिन्यू ये बढ़ता ही चला जा रहा है। वाईफाई में तो ये भी नहीं हो रहा था। कोई बात नहीं, इसकी स्पीड चेक कर लेते हैं हम लोग कितनी स्पीड आ रही है इस समय, क्योंकि मेन तो स्पीड ही होने वाली है हम लोगों की। क्या यार, क्या गुंडा बनेगा रे, कोई स्पीड ही नहीं है दोस्तों। हाँ नहीं, थोड़ी सी गई है लाइन के से। उस समय आपने देखा था पिछला रिजल्ट जो आया था हम लोग का 4 MB/s आया था, इसमें हम लोग का 8 से 9 गया हुआ है। और अपलोडिंग भी काफ़ी ज़्यादा ठीक ठाक आ गई है, 13 15 आ रही है, 20 आ गई है। देख लीजिए, एक और टेस्ट फिर से करके देखते हैं यार। ये देखिए भाई साहब, भाई साहब आप लोग लाइव देखिए, कोई यहाँ पे कोई कटिंग नहीं है, कोई कटिंग वीडियो नहीं है भाई, जो है सब आपके सामने ही है यार। अब अपलोडिंग में कम हो गई, और ये देखिए यहाँ पर भी हम लोग की वीडियो कंटिन्यू प्ले होने लगी है। तो यार हाँ, ये कुछ हद तक ये काम करता है यार, बट मैंने इसको वायरलेस भी कनेक्ट करके रखा हुआ है, तो इसलिए थोड़ी बहुत इसकी जो परफॉर्मेंस है थोड़ी सी कम हो गई है। बाकी अब पहले से तो काफ़ी ठीक ठाक है यार। बाकी होपफुली आप लोग को ब्लॉग पसंद आया, अगर ब्लॉग पसंद आया तो ब्लॉग करना, लाइक और चैनल करना सब्सक्राइब। मिलते हैं इसके नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।